पार्चंती छोट छोट सब आमर एपटे अच्छी चिंगुड़ी ता सांग को गेंडा हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय न्यू ब्लॉग। तो आज फ्रेंड्स आम माछ मारिया के आपको देखा जाऊँगी, तो वीडियो कंटिन्यू करूँ। देखिपार्चंती एपटे आमर छोट पोखरी गोटे अच्छी। तो ये छोट पोखरी कौ कौ साइज माछ अच्छा आपण मानक देखी। तो वीडियो कंटिन्यू करूँ कौन केमती माछ प्रोसेस धरा होची आपण मैंने देखिपारे। तो चलते वीडियो करवा स्टार्ट। देखिपार्चंती एपटे आमर अमूरी गछ पूरा घोड़े देइछि पूरा आमर छोट पोखरी रे। तो ताको साइड कर भाई एबे देखा कौ साइज माछ सब अच्छा। एपटे अच्छा भणजा पलि आछंती। अच्छी बिला पूरा पाचिकी पूरा हरा भरा हो जाइए फ्रेंड्स आमर खेत सब। फाइनली पगड़ीटा बांधीदवा देसी स्टाइल ओडिया फ्रेंड्स। आप जानते देसी पिला देसी वीडियो रहिबो, टेंशन नाई। बैग रे अच्छी आमर जाल देखिए जाल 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 मारिया ना देखिए आज ट्राई मारिया। साइड कर दवा पॉज करो होला गुटे गुटे जाय ऑन कर दियो। हां पॉज करथियो। हिंगीबा पई एमती किसी सिस्टम करते पड़े फ्रेंड्स। ताको एमती करिवे तापर ताको धरिवे एमती दी भांग करिवे। देख पाछंती हमर दी भांग हे गला ऑलरेडी। ताको फिंगीबा एबे वाओ किंतु फुटला देखले तो फ्रेंड्स। सब छोट छोट साइज माछ लगी फ्रेंड्स। माछ चिंगुड़ी देखिए आउ कौन कौन लगी देखिया। एडे गोटे राजबेंग फ्रेंड्स, तार ना हूँ राजबेंग। आप जानते देखिए राजबेंग देखिपार्चंती छोट छोट सब आमर एपटे अच्छी चिंगुड़ी ता सांग को गेंडा ये टाइप सब छोट छोट गेंडा फ्रेंड्स। एटा हूँ आमर सब छोट पोखरी गेंडा भरी दी। एपड़ी कंकड़े कंकड़े कटो देखिपार्चंती ए हूँ देसी कंकड़ा छाड़ दी।
मालिक। वर्तमान यह से रास्ता जो रास्ता कि आम तल व्यू को देखी पार अति आराम एवं दूसरे जहाँ मिनिमम 60-70 स्टेप पर आम तल व्यू को देखी पार जहाँ आगे किसी समय पूर्व देखिए आम ऊपर घोड़ा केमती लगुच तल व्यू को जावाई रास्ता बहुत लोक दर्शक यही प्राकृतिक सौंदर्य को उपभोग करने आगे आसते सुबह छुट्टी थाए प्रतिदिन हजार हजार दर्शक यही प्राकृतिक सौंदर्यकरण को उपभोग करने आगे आसता जहाँकि नेचुराल घटनार मात्र 15 किलोमीटर भितर गुंडीचा घाटी आमर वाटरफॉल को
ସେଇ କଥା ତ କହୁଛି ଖାଇ ଦେଇଛି जोड़ा